ठीक, ट्रिक बढ़ती हूँ। तलाशी है? क्यों कर रही हो ये काम तुम? I hate मिर्जा। फर्स्ट स्टोन एज पे वापस ले जाना चाहते हैं हम। ISI का कठपुतली है वो। और टाका चाहिए, बावर्ची की इच्छा चुनो। मैं तुम्हें रिक्रूट नहीं कर सकती। क्यों? You're not supposed to trust walk-ins. But do you have a choice? আছে কি? অনেক। অনেক। मिर्जा तुम्हारे लोगों को चुन चुन के मार रहा है और तुम लोग चुप बैठे हो। 814 हाईजैक भूल गए? टीवी ने अगर जवाब नहीं दिया तो तुम्हारा सारा लोग बेजिंग चला जाएगा। मेरे पास 3 जवाब है। तुम एक बार सवाल तो पूछो।